ओके श्वेता, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू आवर चैनल एंड कंग्रेचुलेशन फॉर योर न्यू सिंगल. सो हाउ इज द रिस्पॉन्स कमिंग फ्रॉम ऑल द फैंस? Oh my God, first of all, I just didn't expect, because I knew this is a song which is a little out of what people are is in the market right now. Yes. You know, so I've always taken a risk. I've been a risk taker with my music. I've been a risk taker with my looks. Sometimes, of course, it works. Sometimes it doesn't. But the feedback for the song has just been amazing. You know, I'm coming back after really 21 years. And I generally didn't expect so much of love and, you know, that this video and the song has been so well accepted from everybody that it's just humbling, overwhelming. And all that tension that I had, is this risk going to work? Is it not going to work? I can sleep well now. I can breathe. I can exhale. Wow. You know, Ushweta, as you said, like it took 21 years to come back. So when you thought that like you have to come back and again you have to bang on and again you have to like dil jeet lena hai fans ka, when you thought about it and how this music album came up? Well, music album, I hope that will eventually come to a music album. Right now, everybody's releasing singles, and I think that's a good idea because we're slowly getting into the market. It's not a pop market anymore that we had in the 90s. We should know that. And I'm happy that all the artists are also, you know, coming up with with original stuff, independent music, independent artists. I think it's high time that we had a platform. You know, from the media, and because this is the only way to reach an audience. I think we all have a duty to reach to those millions and millions of fans who are not on Instagram and Facebook and, you know, whatever the social media is, and everywhere. I mean, this is social media is also very, very important, and I'm thankful for people like you all that who help us reach our audience. It was really during the pandemic that I thought of doing the song because Diwane to Diwane has started trending during the pandemic. And, you know, I had just calls from all over and everybody wanted to know, once again, reconnect with me. And I thought, why not use the time? We also had a lot of time during the pandemic. And I spoke to my producer, DJ Addy, who lives in Delhi, and I said, listen, let's create something. And I knew exactly what I wanted. I wanted to bring the 90s happy feelings back because the country was in such bad shape. Emotionally, the country was in such bad shape. I said, I don't want to do anything that is going to bring them down. I just want to uplift them. And what is more uplifting than music, right? Definitely. So I had a song that I've always wanted to do which Salim Suleiman originally did in 94. And I thought the lyrics were so beautiful. Jalne mein hai maza, you know. And that I said, you know, just give it a completely different makeover. Disco, retro, house feel, which goes with today's audience. And I've seen the kids are loving it. And it's just been one of the most satisfying, gratifying experience to bring back good quality music, a classy video after 21 years. It's a risk I took, but it's worked. Why it took 21 years to come back? Because everyone is missing. Like now also, if I can, I'll read the comments. Sabhi matlab ho rahe the, oh, they were so happy that you are back. You know, this is so sweet. This is what I love about India, Zoya, that the people of India, they are so emotional. Once they keep you in their heart, they will not let anything happen to you. You know, they will always give you a platform. They will always give you the ears. They will always give you their love because they have so much love to give us, which they haven't done because we were not there. So I'm hoping that with Jalne Mein Hai Maza, the other artists also, you know, come up with something and take that risk and present something because really the fans want to relive the 90s, which was really a really happy time.
And that was the idea of bringing that. And that was the idea of bringing back the 90s fever back. And what better way than, you know, disco? I mean, with disco, you can't, you know, can't go wrong. And I've forgotten disco in this country. And, you know, when I told Addy, disco, can retro disco, he says, let's go for it, you know. Like, really, आज की जनरेशन के किड तो ये गाने का मजा ही ले रहे हैं, लेकिन 90s के जितने जो आपके फैंस हैं वो भी फुल ऑन मजे ले रहे हैं ये गाने का. काफी मेमोरीज उनकी भी उस एरा की ताजा हुई है. आपसे जानना चाहेंगे आपकी कितनी मेमोरीज ताजा हुई है व्हेन यू आर कमिंग बैक टू अ सिंगल एंड अ म्यूजिक एल्बम. तो ये जो 90s की मेमोरीज है ना, मैं कभी नहीं भूल सकूंगी और मेरे फैंस कभी भी नहीं भूल सकेंगे, क्योंकि हम लोग साथ में बड़े हो गए. यू नो, सम ऑफ देम ऑफ कोर्स वर मच मच यंगर, बट ये जो बॉन्ड जो है, कभी कभार ऐसा होता है कि फैमिली के जैसे होता है. तो जो अच्छे मेमोरीज जुड़े हुए हैं 90s के, जब हमारे गाने टीवी में आते थे या हम लोग स्टेज में थे, वो जो यूफोरिया, वो जो फीलिंग, जो प्यार, सो आई थिंक इट ऑल कम्स बैक. हम लोग अच्छे मेमोरीज को क्यों दबाएं, यू नो, अच्छे मेमोरीज को हमेशा अपने पास ही रखना पड़ता है, एंड यू हैव टू ब्रिंग देम आउट, यू नो. एंड यही आइडिया था. तो जो 90s के मेरे जो फैन हैं, जो हम साथ में बड़े हो गए हैं, और उनके बच्चे जो अब सुन रहे हैं, तो शायद वो लोग बता रहे हैं, अरे ये श्वेता शेट्टी है, जब मैं बचपन में थी या कॉलेज में थी, मैं इनकी बहुत बड़ी फैन थी, और आज का म्यूजिक खिलखिलते. सो इट इज अ कॉन्शियस एफर्ट कि ये म्यूजिक सिर्फ मेरे 90s के फैंस को ना पसंद आए, लेकिन द न्यू जेनरेशन, विच इज वाई द म्यूजिक, विच इज वाई द लुक, द वीडियो. आजकल के बच्चे तो इतने एक्सपोज हो गए हैं अच्छे म्यूजिक, बिकॉज ऑफ ऑल द डिफरेंट चैनल्स एंड एवरीथिंग. वो 90s का वो जो इनोसेंस था ना, आज नहीं है. और मैं बुरी तरह से नहीं बोल रही, क्योंकि वो बहुत ही नाइव थे. आजकल के बच्चे बहुत ही शार्प है. तो जब आप वो जो देखते हैं कि एक आर्टिस्ट हॉट पैंट्स पहन रही है, यू नो, एंड इट्स अ सेंट्रल वीडियो, सेंट्रल मूवमेंट्स, बड़े बड़े आंख से नहीं देखते हैं. आजकल हमारे कोई ऐसा कोई चैनल नहीं है जो पहले हमें कहते थे, श्वेता जी प्लीज आप कपड़ा ठीक से पहनिएगा, यू नो, बिकॉज ऑफ हमारा चैनल बहुत ही कंजर्वेटिव है, तो मैं क्या पहनूं. अगर आप चूड़ीदार पहन सकते हैं, सर ना, मैं चूड़ीदार नहीं पहनने वाली हूँ, मैं एक पॉप आर्टिस्ट हूँ, और हमारा हक होता है कि हमें हम जो पहने, इट्स यू हैव टू बी कंफर्टेबल विद इट. तो इवन द वीडियो ऑफ मजा आए, मैं मान लेती हूँ कि थोड़ा बोल्ड है, थोड़ा रिस्की है, वहां पर भी मैंने रिस्क लिया है, बट इट हैज बीन एक्सेप्टेड, यू नो. चीप नहीं लगता, वल्गर नहीं लगता. सो आई थिंक बिकॉज मैं कंफर्टेबल हूँ, मैं जो पहन रही हूँ मैं कंफर्टेबल हूँ, और जो सीन्स जो मैं कर रही हूँ, वो एरियल शॉट्स 3 feet अबव द ग्राउंड, दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी सेंशल, एंड आई वुड नेवर डू एनीथिंग दैट्स चीप. जो मैं खुद देखू और ये भगवान में क्या कर रही थी, क्या सोच रही थी मैं. सो that comfort is accepted by the audience also. Definitely. Shweta, you know, gaana itna acha hai and visuals itne acche hain. Itna pyare tarike se is pure single ko banaya. The final outcome aaya tha, what was your reaction? So basically, hum logon ne ye video shoot kiya tha Goa mein, kyunki Bombay mein lockdown tha. Mujhe thoda dar tha studio mein jaane ka. तो फिर हम लोग, मेरी फ्रेंड थी स्वेटी करके, जो गोवा में रहती थी, उन्होंने कहा कि व्हाई डोंट यू कम डाउन हियर. सब बंबई में जो है, सब गोवा में, दे मूव टू गोवा फॉर 1-2 years. तो फाद शाह करके एक डायरेक्टर था, तो उनसे मेरी बात हुई. मैंने कहा कि यू नो दिस इज इट, ये डिस्को म्यूजिक है. उन्होंने कहा कि अगर मुझे म्यूजिक पसंद आए तो मैं कर लेता हूँ, क्योंकि आजकल लोग बहुत ही सिलेक्टिव हो गए हैं. पैसे के बारे में नहीं है, यू नो, इट्स नॉट अबाउट द मनी, इट्स अबाउट आर्टिस्ट, म्यूजिक,
यू नो बिकॉज द क्वालिटी हैज इम्प्रूव्ड सो मच, क्योंकि आज के बच्चे यू नो स्टूपिड लिरिक्स और स्टूपिड वीडियोज और रन ऑफ द मिल गाने नहीं सुनना चाहते. सो यू हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल. एनीवे ही अग्रीड. और फिर मुझे पता ही नहीं था कि इतने बड़े बड़े नाम हैं जो मेरे लिए वीडियो कर रहे हैं, जैसे कि शिवराज भट्टाचार्य, फिर शिवराज भट्टाचार्य विशाल दलानी के ग्रुप पेंटाग्राम में हैं और ड्रामर है और बहुत से बड़े बड़े वीडियोज किए हैं उन्होंने. और टोनी सांचेज जो मेरे कोरियोग्राफर थे, उन्होंने सेलिन डियोन के साथ काम किया, जेनिफर लोपेज के साथ काम किया ब्रॉडवे में, वेस्ट एंड में. तो इट वॉज जस्ट ब्यूटिफुल. 8 घंटे में हमने वीडियो कंप्लीट किया था, 8 रात को 8 बजे से. इन इट वाज अ 8 hour shift, फ्रॉम 8 in the night टू 12 hour shift, सॉरी 8 in the night टू 8 the next morning, 12 hour shift. 6 घंटे में हम लोगों ने सब कंप्लीट किया, एंड इट वाज रियली शॉकिंग. और आई वाज डाइंग टू सी द फाइनल रिजल्ट्स, यू नो, क्योंकि यू नो, बट when I saw the final result, thode to changes, you know, we did a few changes, but I was really really happy. Far thoda nervous tha. Unhone kaha ki aap kuch lamba kyun nahi pehante ho. Maine kaha kyun bhai, I mean, you know, India mein agar aap dekho Instagram, Facebook mein aajkal ke bacche, it's the most normal thing to wear shorts and hot pants, and I don't think any ki aap 40 ya 50 ya aap, you know, 60 years old aapko ye pehna. ये जस्ट नोशंस जो हमारे दिमाग में है, यू हैव टू रिमूव इट, क्योंकि एज इज रियली, अगर आप कंफर्टेबल हो आप जो पहन रहे हो, यू नो, यू शुड जस्ट गो अहेड एंड डू इट. एंड इट्स बीन वेरी अप्रिशिएटेड. तो बट श्वेता, कैसे आपने अपने आप को इतना मेंटेन किया? लाइक इफ हम 90s के भी आपके म्यूजिक एल्बम देखे तो सेम टू सेम आप ऐसे ही लग रही हैं अभी भी जो आपका रीसेंट म्यूजिक एल्बम है. हाउ यू मेंटेन योरसेल्फ? ओह दैट इज, थैंक यू सो मच, इट्स वेरी स्वीट. यू नो द मीडिया भी पूछ रहे हैं आपने क्या किया. प्लीज, आई हैव नॉट डन नी बोटॉक्स और फिलर्स एनीथिंग. मैं योगा करती हूँ और मैं जर्मनी थी 20 साल, मैंने योगा सिखाया है. And yoga is a very very important part of my life. Main yoga 5 baar karti hu hafte mein, yoga sikhati bhi hu. And I think jab aap yoga karte ho to I think sirf sharirik nahi lekin aapki manasik sthiti bhi thoda, you know, shant rehta hai thoda, you know, kyunki mahol kabhi kabhar bahut hi volatile hota hai. So with yoga, you tend to switch off. तो जब योगा से टेंशन कम हो जाता है, जो आवाज बाहर की है अंदर आप दबा देते हो. So I think when you're happy inside, मैं सबको कहती हूँ, मुझे कोई फॉर्मूला पता नहीं है, लेकिन अगर आप मुझे पूछ रहे हो what is it, then I would say it is yoga, it is meditation, it is because I try to keep myself happy. अगर मैं नीचे हूँ, ट्रबल में हूँ, स्ट्रेस में हूँ, 2-3 दिन में मैं वापस उठकर आई एम रेडी टू लाफ अगेन. विदाउट लाफिंग आई कांट सर्वाइव विदाउट लाफिंग. इट्स सच एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ माय लाइफ. वाह. ओके श्वेता, लॉकडाउन की बात की जाए तो लॉकडाउन में आपने क्या कुछ किया है? लाइक सबसे बेस्ट थिंग तो ये था कि आपने सोचा कि वापस से आपको कम बैक करना चाहिए. सबसे बेस्ट पार्ट तो ये था. लेकिन इसके अलावा आपने लॉकडाउन में क्या कुछ किया है? लाइक लॉकडाउन में सभी अपने अपने घरों में कई सारी न्यू चीजें उन्होंने ट्राई किया, आपने पर्सनली क्या कुछ ट्राई किया? ओह माय गॉड, मेरे लिए तो ये लॉकडाउन एक जिंदगी का बहुत ही महत्व हिस्सा, ये जो एक्सपीरियंस मैं कभी नहीं भूल पाऊंगी, क्योंकि फेब्रुअरी लास्ट ईयर 2020 फेब्रुअरी में वापस इंडिया आ गए. आई ऑलवेज गो टू जर्मनी फॉर अ कपल ऑफ मंथ्स एंड आई केम बैक. और फिर मेरे पिताजी जो 93 इयर्स उनके थे तब, यू नो, आई हैड टू रश हिम टू द हॉस्पिटल ICU. मैंने सोचा कि यू नो वो बच नहीं पाएंगे. सो व्हेन ही केम बैक फ्रॉम द ICU, इट वाज द कोविड. I was with my father all the time. I was looking after him. I went out, had to get all the vegetables and everything, hoping that, you know, he's going to make it.
मैं उनके साथ प्राणायाम करती थी, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, क्योंकि इनका उनकी सिचुएशन बहुत ही खराब थी. सो दैट वाज अ वेरी बिग इमोशनल थिंग फॉर मी, वेयर आई वाज वेरी वेरी ड्रेन्ड. तो यू नो जस्ट टू कीप माय माइंड ऑक्यूपाइड, एडी एस जो मेरे प्रोड्यूसर है, उन्होंने कहा श्वेता आप पागल हो जाओगी, क्योंकि वैसे भी माहौल कोविड में हम लोग कुछ नहीं कर सकते थे घर में बैठकर. ऑफ कोर्स आई हैड माय ओल्ड फादर, बट आई जस्ट स्टार्टेड डूइंग म्यूजिक. और मेरी लक थी कि कोविड के टाइम में दीवाने तो दीवाने हैं, बहुत ही पॉपुलर वापस हो गया और ट्रेंड कर रहा था पूरी जगह में. तो मैंने कहा ये अच्छा मौका है कि वापस रिकनेक्ट कर दूं मेरे फैंस के साथ, और वही मैंने किया. तो बहुत ही जल्द से मैंने कहा, गाना तो मेरे दिमाग में था 94 से लेकर आज तक, एक ही गाना था जो मैं से, अगर मैं ये एक गाना रिक्रिएट करने वाली हूँ तो वो है जलने में है मजा, क्योंकि लिरिक्स भी बहुत ही डीप है. मुझे लिरिक्स बहुत ही पसंद है माया गोविंद के, और सलीम सुलेमान ने एक बैलेड किया था. सो आई सेड ओके एडी आप डिस्को सॉन्ग कीजिए. सोचिए कि 90s का एरा हम लोग वापस ला रहे हैं 21 में, और लोगों को हम नचाना चाहते हैं, लोगों को खुशी करना चाहते हैं. वो मेरी अहमियत चीज थी और हमेशा थी मेरे लिए. नाम शोहरत ये तो फ्रिल्स है जो आते हैं as a singer, as an artist, लेकिन मेरी first aim is to make people happy. I don't know, it's just my character, it's like second skin to me. So बहुत ही जल्द फिर हम लोगों ने ये किया, और मुझे थोड़ा डर था स्टूडियो में जाने का, और स्पेशली मैंने सुना कि अभिषेक बच्चन स्टूडियो में गए और फिर उनको कोविड हुआ, और फिर अमित जी को भी कोविड हुआ, और फिर आराध्या को भी कोविड हुआ, हर जगह हे भगवान. तो मैंने वो कैंसिल किया स्टूडियो जाने का. तो मैंने कहा दूसरा कुछ चारा होगा. तो हमारे पास एडी का दोस्त था जो साउंड इंजीनियर है एलए में, और मैंने मेरे पास एक बहुत ही हाई टेक माइक था. तो वहां से उन्होंने हमें कनेक्ट किया. एडी एस दिल्ली में थे, मैं यहाँ पे, वो एलए में, और इट वाज ऑल वेरी ऑटोमेटिक. उन्होंने उनका कंप्यूटर मेरे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया, माइक कनेक्ट हुई, तो मैंने गाना गाया, और फिर रिकॉर्डिंग मिक्सिंग सब एलए में हुई थी. आई वाज सो हैप्पी टू सी द रिजल्ट्स, क्योंकि मैंने कभी सोचा भी नहीं कि घर पे बैठ के हमें इतनी अच्छी क्वालिटी ऑफ जलने में है मजा मिलेगी. तो सोनी ने पहले ही कहा कि उन्हें पता था कि स्टूडियो जाने में थोड़ी दिक्कत होगी. उन्होंने कहा कि अगर हमें पसंद आए तो हम रिलीज करेंगे, क्योंकि उनका जलने में हमजा सोनी के पास राइट्स थी. तो यू नो आई वाज वेरी वेरी लकी. और बहुत फिर उसके बाद बहुत ही जल्द गया, अक्टूबर में हम लोगों ने यू नो इट वाज रेडी. इन जुलाई में हम लोगों ने रिकॉर्डिंग की. अक्टूबर हम चले गए गोवा में रिकॉर्डिंग शूटिंग के लिए, और या वी रिलीजिंग इट नाउ एंड आई एम जस्ट सो हैप्पी विद द फीडबैक. थैंक यू सो मच. वाओ, एज यू सेड यू आर वेरी हैप्पी विद द फीडबैक. एनी सॉर्ट ऑफ कमेंट्स और डीएम्स यू वांट टू शेयर विद अस जो फैंस ने आपको इन दौरान भेजे होंगे? जैसे कि आपने कहा आप बिल्कुल वैसे ही लग रहे हो जैसे कि जॉनी चोकलर में. आई थिंक मोस्ट ऑफ द थिंग एंड ऑफ कोर्स द सेकंड थिंग इज आई एम सो हैप्पी दैट यू वी डिडंट नो यू वर हियर एंड वी आर सो हैप्पी टू कनेक्ट विद यू. यू ब्रिंग बैक ऑल द 90s फीलिंग्स एंड यू आई लिसन टू यू व्हेन आई वाज really upset and I used to dance this to music. I used to cry listening to your music. My mother never allowed me to see Diwane to Diwane Hai. She said it was too, you're too young to see something like this. But main chupke se room band karke main jab mummy soti thi main aati thi and you know some said my daughter she used to never eat without listening to your music. So all these things are all coming back. So this was exactly the idea. ना कि ये जो 90s की मेमोरीज से हम इतने जुड़े हुए हैं क्योंकि इतने अच्छे मेमोरीज है. और जैसे कि मैंने कहा कि अच्छे मेमोरीज को आप दबाना नहीं चाहिए, बाहर लानी चाहिए. यू हैव टू लिव इट, रीलिव इट, एंड दैट हैज आई सक्सीडेड इन डूइंग दैट. डेफिनेटली श्वेता, लास्टली क्या कुछ आने वाले और भी प्रोजेक्ट है? बिकॉज अब तो आपका अब कम बैक कर चुकी हैं, सो वी आर होपिंग टू सी मोर एंड मोर म्यूजिक वीडियो, मोर एंड मोर सिंगल्स. सो व्हाट आर द फ्यूचर प्लान्स एंड व्हाट आर द फ्यूचर प्रोजेक्ट्स?
Well, there is a song that I sang for a Bollywood film, but I rather not speak about it because I'm just being a little cautious and a little superstitious about it. Lekin if it ever comes out, I'm sure it's going to be a super hit because bahut hi acha gana hai and it was super beat and bahut hi dil se gaya hai. So if it ever comes out, I'll be very happy. And ab to shuruaat hui hai. It's just been released 6 days ago or pehli kal se actually shuru hui hamari promos. Without the promos, the song is getting so much of buzz, and I think I'm sure there's a lot more that's going to be coming, and when it's all finalized, I'll be more than happy to speak to you once again. Okay, thank you so much, Shweta. It was my pleasure having a conversation with you. Thank you so much. My pleasure too. Thank you. Bye, Zoya. Bye, take care.